ले लो ताजा ताजा मछली। ले लो ताजा ताजा मछली। ये मछली कहीं नहीं मिलेगी, सबसे नंबर 1 की मछली है। अभी ताजा ताजा तालाब से मार के लाई हूँ। ले लो मछली, ले लो। अरे बड़ी देर हो गई, आज कोई मछली लेने नहीं आ रहा है। कुछ तो बात लग रही है। अरे तुम्हारी मछली तो ताजी लग रही है, क्या रेट है? बताओ क्या रेट है तुम्हारी मछली का? अरे बहन, मछली का रेट मत पूछो, मछली देखो कितनी ताजी, कितनी प्यारी प्यारी मछलियां हैं। बस अभी अभी तालाब से लेकर आई हूँ, बिल्कुल ताजी चिकनी और चमकती मछलियां हैं। ले लो, पछताओगी बाद में नहीं लोगी तो। अरे ठीक है बहन, लेकिन तुम रेट तो बताओगी, क्योंकि मैं उस हिसाब से सोचूंगी ना कि मुझे लेना है कि नहीं लेना है। कुछ रेट बताओ। रेट की बात कर रही हूँ बहन, तो ज्यादा नहीं, 400 रुपये प्रति केजी है। और ऐसी मछली पूरे मार्केट में नहीं मिलेगी, क्योंकि ये मैं ताजी ताजी मछलियां लाई हूँ ना। देख ही रही हूँ कितनी ताजी प्यारी मछलियां हैं। अरे अरे रुको बहन रुको, सुन तो लो, कहाँ जा रही हो? लगता है इसको ज्यादा महंगा लग रहा था, इसलिए ये मछली नहीं ली। देखती हूँ कौन मेरे से सस्ता देता है। फ्री में चाहिए उनको, 400 नाम सुनी तो चली गई। लगता है कि मेरे घर पे मछली पैदा होती है, मैं भी तो खरीद के ही ला रही हूँ ना। ले लो मछली, ले लो ताजी मछली, ले लो प्यारी प्यारी मछली, ले लो। ऐसी मछली पूरे मार्केट में नहीं मिलेगी। ले लो मछली, ले लो, आओ ले लो मछली, ले लो। अरे क्या रेट है तुम्हारी मछली का? मछली तो बहुत ताजी लग रही है, लेकिन क्या रेट है तुम्हारी मछली का? बताओ। अरे मछली का रेट आप मत पूछो, मछली देखो, मछली कितनी ताजी मछली है। ले जाओगे नहीं तो बाद में बहुत पछताओगे। नंबर 1 की मछली है, बहुत ही बढ़िया मछली है। ले जाओ ले जाओ, बस 400 रुपये किलो। ले जाओ ले जाओ ले जाओ। अरे अरे कहाँ चले? लो, इसको भी मेरी मछली महंगी लग रही है। लग रहा है इन लोगों को फ्री में उठा के दे दूं, मेरे बच्चे भूखे मरे। ऐसे थोड़ी दे दूंगी किसी को। 400 रुपये सुन के भाग जा रहे हैं। अब लग रहा है कि मुझे कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि शाम होने वाली है। अगर मछली आज नहीं बिकी तो फिर मछली खराब होने की संभावना है। कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। ले लो मछली, ले लो ताजी ताजी मछली, ले लो प्यारी प्यारी मछली, ले लो नंबर 1 मछली, ले लो। ऐसी मछली पूरे मार्केट में नहीं मिलेगी। ले लो नहीं तो बहुत पछताओगे। मेरी मछली ले लो। अरे तुम्हारी मछली तो बहुत अच्छी है, अभी लग रहा है ताजी ताजी लाई हो।
बताओ क्या रेट है तुम्हारी मछली का? हैं? बताओ बताओ क्या रेट है? मछली लेना है तो ले लो साहब, नहीं तो बहुत पछताओगे। और रही रेट की बात, तो मेरी मछली 4,000 रुपए किलो की है। इससे एक नया कम नहीं दूंगी। लेना है तो ले लो, नहीं तो दूसरी जगह जाओ, अपना रास्ता ना पाओ। बहुत सारे कस्टमर आएंगे मेरे। अरे लेकिन 4,000 रुपए किलो की मछली तो मैं पहली बार सुन रही हूँ। आखिर क्या खासियत है इसमें? बताओ, तभी तो मैं 4,000 रुपए दूंगी ना। देखिए, इसमें खास बात यह है कि इस दोनों टोकरी में एक ऐसी मछली है जो रानी की अंगूठी को निगल गई है। और ये बात सिर्फ हमको पता है। और ये पता नहीं कि इसमें से कौन सी मछली है। भाई तुम्हारी तो किस्मत बन जाएगी, लेकिन मेरा क्या? नहीं लोगे तो मैं घर पे ले जाऊंगी। अच्छा ठीक है, एक काम करो कि ये दोनों टोकरी मुझे दे दो और ये लो ढेर सारे पैसे। 400 की मछली 4,000 रुपए किलो की बेची। दिमाग नहीं लगाती तो मैं भूखे मरती। शराफत की दुनिया नहीं है दोस्तों।